Dimahasaw ADC bags silver medal in 11th Northeast Zone Shooting Championship 2024. Shaurya Sharma ADC posted at half-long bagged silver medal in the 11th Northeast Zone Shooting Championship 2024, which was held from 25th September to 1st October 2024 at Dimapur, Nagaland. Sharma participated in the 25-meter standard pistol event representing the state of Assam, it is learned. Talking to the media, ADC Sharma narrated the story of his participation in the 11th Northeast Zone Shooting Championship 2024, which was held from 25 September to 1st, 2024 at Dimapur, Nagaland. Abhi jo recently mujhe ek medal mila hai. Basically, I bagged a silver medal for the state of Assam. So it was 11th Northeast Zone Shooting Championship. Ye aapka Dimapur mein hua tha, Nagaland mein. And six states from Northeast participated in this shooting championship. And in this shooting championship, there were like different events, starting from 10 meter air pistol, 10 meter air rifle, 25 meter standard pistol, center fire pistol. And we also had 50 meter 3P, 50 meter prone and open sight rifle championships. So I basically participated in 25 meter standard pistol event, and I bagged a silver medal for my state of Assam. There were six states in total, except for Tripura, I believe. The other northeastern states participated in it. This is basically a zonal championship. इसमें आप क्वालिफाई होते हो तो यू बेसिकली गेट टू पार्टिसिपेट इन दैट पर्टिकुलर इवेंट एट द नेशनल चैम्पियनशिप्स. तो नेशनल चैम्पियनशिप प्रोबेबली इन द मंथ ऑफ नवंबर और दिसंबर में होता है एवरी ईयर. एंड इन नेशनल चैम्पियनशिप्स ओपन कैटेगरी में आई विल बी पार्टिसिपेटिंग. इनफैक्ट आई हैव ऑलरेडी पार्टिसिपेटेड इन द 10 मीटर एयर पिस्टल एंड 25 मीटर सेंटर फायर इवेंट्स. एंड 10 मीटर एयर पिस्टल में आई एम ऑलरेडी अ नेशनल रिनाउंड शूटर. And 25 meter center fire pistol maybe I am a renowned shooter, as well as maine team india trials qualify kiya tha last year, and I was the first from this northeast, not just from the state of Assam but also from the northeast, to have qualified in the 25 meter center fire event at the national championships for team india selection trials. Actually Asmis mein ek kahawat hai, दुई नाव दुई भरी. माने इट इज वेरी डिफिकल्ट टू एक्चुअली टेक बोथ दि प्रोफेशंस टुगेदर. आई मीन शूटिंग इज अ बेसिकली अ मेंटल गेम अपार्ट फ्रॉम फिजिकल फिजिकल फिटनेस दैट यू रिक्वायर, दैट इज अनदर एस्पेक्ट ऑल टुगेदर. इट्स बेसिकली अ मेंटल गेम और इसका जो टेक्निकल मतलब एस्पेक्ट है दैट इज वेरी इंट्रिकेटली लिंक्ड विथ योर मेंटल एस्पेक्ट. So if you're working and you are dedicating most of your time in office, it is almost next to impossible to focus on your game. Okay, so I, however, with the blessings of Almighty and my well wishers, and fortunately for me, mujhe main matlab I am able to make out time so that I do some dry holding. जब भी मैं घर जाता हूँ तो आई डू सम ड्राई होल्डिंग प्रैक्टिस. आई एम अनेबल टू डू लाइव फायरिंग सेशंस बिकॉज यहाँ पे एज सच ISSF कैटेगरी का कोई शूटिंग रेंज है नहीं. असम नहीं, असम में है, यहाँ पे नहीं है, मतलब हाफ लॉन्ग में नहीं है. तो इनफैक्ट आई वॉज फॉर्चुनेट इनफ जस्ट बिफोर द कॉम्पिटिशन आई स्पोक टू मेजर सुमित ऑफ द असम राइफल्स एंड ही वॉज वेरी हेल्पफुल इन यू नो लेटिंग आउट हिज shooting range wherein I got my target papers and stuff, and wahan pe maine thoda sa zeroing kiya. Actually I am into center fire events, or jab bhi if I have to switch over to standard pistol the caliber of the weapon gets changed. Usme badlav ye hota hai ki you switch from a 0.32 caliber to a 0.22 caliber. So 0.32 caliber se jaise aap switch karte ho the zeroing gets disrupted. So usko zeroing ko karne ke liye because wahan pe jaake matlab yahan se mujhe इतना छुट्टी नहीं मिल रहा है जितना कि यू नो नेशनल लेवल एथलीट लाइक मी नीड्स टू पुट इन. तो इसके लिए मैंने असम राइफल्स का जब उनको रिक्वेस्ट किया तो दे गेव मी अ सेटअप. तो मैंने 10-15 शॉट्स में आई ट्राइड टू जीरो इन. फिर उसके बाद जैसे जीरो इन हो गया 0.22 मेरा पिस्टल में, एंड देन आई थॉट कि नाउ आई एम मेंटली प्रिपेयर्ड कि वहाँ डायरेक्टली जाके खेल सकता हूँ.
तो ये सारे चैलेंजेस है बिकॉज वी डू नॉट हैव अ स्पेसिफिक शूटिंग रेंज हियर एट हाफ लॉन्ग. सो दैट पुट्स मी यू नो काइंड ऑफ मतलब इन अ डिफिकल्ट सिचुएशन. अच्छा, मैंने शूटिंग स्टार्ट किया था इन 2007 राइट बिफोर द नेशनल गेम्स विच वॉज हेल्ड इन गुवाहाटी. और इनफैक्ट आई वॉज ऑल्सो दी फर्स्ट फ्रॉम दी स्टेट ऑफ आसाम टू हैव बैग द ऑल इंडिया जीवी मावलंकर शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल वे बैक इन 2007. बट शूटिंग बीइंग एन एक्सपेंसिव स्पोर्ट आई हैड टू क्विट इन बिटवीन. मैंने 2008 मतलब 1.5 साल ही किया मैंने, फिर देन आई क्विट शूटिंग. उसके कुछ कुछ अराउंड 1.5 साल बाद माई फादर ही वॉज नो मोर एंड आई लेफ्ट शूटिंग ऑल टुगेदर एंड आई वेंट टू दिल्ली फॉर माई यू करियर कॉन्स्ट्रेंट्स. एंड आफ्टर गेटिंग अ जॉब अगेन 2015 में, तो मैंने फिर से इसको धीरे धीरे रिज्यूम किया. जब मैं शिवसागर में था, मैं सर्किट हाउस में होल्डिंग करता था, सर्किट हाउस में प्रैक्टिस करता था शिवसागर में. फिर यू नो मैं डिफू में भी था एज इलेक्शन ऑफिसर. तो मैं उसी दौरान मतलब आई नेवर लेफ्ट शूटिंग. आई अगेन परचेज द एयर पिस्टल एंड देन एयर पिस्टल खरीदने के बाद आई डिड सम होल्डिंग और फिर 1-1.5 साल लगा मुझे. आई बिकेम अ नेशनल रिनाउंड इन एयर पिस्टल. और उसके बाद फिर इन 2021 आई बिलीव अराउंड कोविड टाइम्स में आई वेंट टू यूपी एंड आई ट्रेन माई सेल्फ अंडर एन अर्जुना अवार्डी शूटर. वो अभी NIS में डायरेक्टर है आई बिलीव एंड ही वॉज ऑल्सो द कोच ऑफ नेवी. सत्येंद्र कुमार सर है, तो उनके अंडर में मैंने सेंटर फायर और स्टैंडर्ड दोनों का कोचिंग किया था 2021 में. फिर उसके बाद आई पार्टिसिपेटेड इन 2022 एंड आई वॉज एबल टू यू नो बिकम अ नेशनल रिनाउंड शूटर इन 25 मीटर सेंटर फायर इवेंट. इट्स अ 25 मीटर जो मेरा इवेंट है वो 25 मीटर का है एंड स्टैंडर्ड पिस्टल इज बेसिकली अ 0.22 इवेंट. मतलब जो एमुनिशन का कैलिबर है दैट इज अ 0.22 LR एमुनिशन इज यूज. शूटिंग इज अ वेरी ऑब्जेक्टिव स्पोर्ट, ठीक है. मतलब इसमें पॉलिटिक्स एज सच नहीं होता है बिकॉज इट्स वेरी ट्रांसपेरेंट, ठीक है. नंबर 1, तो जैसे कोई दूसरा स्पोर्ट हो गया सब्जेक्टिव, बीट बॉक्सिंग, बीट क्रिकेट, बीट आपका मतलब शूटिंग इज अ वेरी ऑब्जेक्टिव स्पोर्ट यू नो लाइक बहुत ट्रांसपेरेंट है बिकॉज आपके स्कोर्स के ऊपर डिपेंड करके मतलब यू यू गेट सिलेक्टेड फॉर दी टीम्स, ठीक है. तो सब्जेक्टिव जो गेम्स हो गया बीट क्रिकेट फुटबॉल या बीट बॉक्सिंग, उसमें ये है कि सब्जेक्टिव एलिमेंट्स आ सकते हैं वाइल सिलेक्टिंग अ पर्टिकुलर इंडिविजुअल. शूटिंग में ऐसा सब्जेक्टिव एलिमेंट्स है नहीं. सेकेंड एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, अभी तक अगर आप देखेंगे एट दी इंटरनेशनल लेवल शूटिंग इज दी ओनली स्पोर्ट विच हैज़ बैक दी मोस्ट नंबर ऑफ इंटरनेशनल मेडल्स. इनफैक्ट इस बार भी समर ओलंपिक्स में वी सीन मनु भाकेर डिड अ वंडरफुल जॉब एलोंग विथ सरबजोत सिंह. तो इसलिए इसका जो प्रॉस्पेक्ट है रिगार्डलेस ऑफ दी प्लेस वेर इट इज़ बीइंग प्रैक्टिस्ड, इसका प्रॉस्पेक्ट काफ़ी हाई है, ठीक है. एंड दी बेस्ट पार्ट इज इफ यू आर इन टू पिस्टल शूटिंग तो यू कैन डू होल्डिंग एट होम. आप ऑनलाइन कोचिंग भी ले सकते हैं या आप यू नो लाइक एक रेंज अपने घर में भी सेटअप कर सकते हैं. बस ये है कि इट इज़ एन एक्सपेंसिव स्पोर्ट. अगर सरकार की तरफ से या कोई कॉरपोरेट बॉडी की तरफ से अगर फाइनेंसिंग नहीं होता है देन इट इज़ ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल टू कैरी इट फॉरवर्ड. तो आई हैव सीन यू नो मैनी एथलीट्स हु हैव कम फ्रॉम रूरल बैकग्राउंड, यू नो इनफैक्ट दे हैव प्रॉमिसिंग टैलेंट्स और उसके ठीक आगे चलते ही दे हैव गिवन सम प्रॉमिसिंग रिजल्ट जिसके लिए दे हैव गॉट स्पॉन्सरशिप्स. तो जिसको स्पॉन्सरशिप नहीं मिल रहा है और अगर ऐसा गवर्नमेंट के सपोर्ट मतलब गवर्नमेंट का कोई अगर प्रोग्राम नहीं है तो इट विल बी डिफिकल्ट फॉर अ शूटर टू एक्सेल. अभी जैसे अंडर दी स्पोर्ट्स एंड यूथ वेलफेयर डिपार्टमेंट वी हैव खेलो इंडिया स्टेट सेंटर ऑफ एक्सेलेंस जिसमें शूटिंग इज ऑल्सो वन ऑफ द स्पोर्ट. सो फॉर्चुनेटली फॉर दी शूटर्स ऑफ आर स्टेट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस दे बेसिकली आइडेंटिफाई टैलेंट्स विद इन अ सर्टेन एज लिमिट बिटवीन 14 एंड 19 ईयर्स
एंड दे आर बींग स्पॉन्सर्ड बाई द गवर्नमेंट टू कैरी ऑन विथ शूटिंग. सो दैट इज़ अ वेरी पॉजिटिव स्टेप इन द राइट डिरेक्शन. तो वैसा प्रोग्राम अगर हर स्टेट में होता है इन द अदर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, देन आई बिलीव देर इज एब्सोल्युटली नो रीजन एज टू वाई वी कैनॉट प्रोड्यूस इंटरनेशनल लेवल शूटर्स. In fact, we already have an international shooter by the name of Hriday Hazarika. He is in the 10 meter air rifle event. He is already in the Indian squad. In fact, usko Summer Olympics mein he could not qualify in the trials. Thoda sa piche reh gaye. But he is a promising talent from the state of Assam. And we also have Ritura Singh, who had shown very promising results, और उसको फिर एयर इंडिया में नौकरी मिल गया. सॉरी नॉट एयर इंडिया, एयरफोर्स में नौकरी मिल गया. तो इंडियन एयरफोर्स हैज यू नो ग्रूम्ड हिम एंड ही ऑल्सो बैग्ड इंटरनेशनल मेडल्स. ओके, दैट्स एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. इनफैक्ट अगर आपने रिसेंटली समर ओलंपिक्स देखा होगा, देन यू मस्ट हैव नोटिस्ड कि वन यूसुफ डिकेच फ्रॉम तुर्की, सो ही बेसिकली बैग द हेडलाइन, मतलब हेडलाइंस फॉर हिज वेरी यू नो कैजुअल अप्रोच टू शूटिंग. आई बिलीव ही वॉज 51 ईयर्स ओल्ड एंड ही बैग द सिल्वर मेडल इन द मिक्स टीम इवेंट इन द 10 मीटर एयर पिस्टल. ठीक है, यूसुफ डिकेच इज बेसिकली अ मिलिटरी मार्क्समैन और 2006 में उन्होंने वर्ल्ड चैम्पियनशिप में आई बिलीव ही हैज़ अ वर्ल्ड रिकॉर्ड स्कोर इन द 25 मीटर सेंटर फायर इवेंट, जिस इवेंट में मैंने टीम इंडिया ट्रायल्स क्वालिफाई किया था लास्ट ईयर. तो शूटिंग में अगर हम उनको देखोगे, एंड इनफैक्ट एक और शूटर है फ्रॉम कुवैत इफ आई एम नॉट रॉन्ग, अब्दुल्ला अल रशीदी. अभी रिसेंटली एशियन गेम्स में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था. ही वॉज 60 ईयर्स ओल्ड एंड टोक्यो ओलंपिक्स में 2020 में ही बैग द ब्रॉन्ज मेडल इन द स्किट इवेंट एंड ही वॉज 58 ईयर्स ओल्ड देन. तो शूटिंग में एज सच एज का कोई बार नहीं होता है. इफ़ यू बिलीव इन योर सेल्फ, अगर आप मेंटली और फिजिकली अपने आप को फिट रखते हो एंड इफ़ यू हैव अ प्रॉपर यू नो ट्रेनिंग शेड्यूल अंडर अ प्रॉपर कोच, देन आई बिलीव इट इज़ नॉट इम्पॉसिबल टू यू नो स्कोर, मतलब टू बेसिकली मेक इट बिग इन द इंटरनेशनल लेवल. अभी राइट नाउ जस्ट अहेड ऑफ मी इज द नेशनल चैम्पियनशिप, दैट इज द बिगेस्ट इवेंट ऑफ द कंट्री, बिकॉज हर स्टेट से एंड पर्टिकुलरली फ्रॉम द सर्विस दैट इज आर्मी नेवी एंड द एयरफोर्स, वहाँ से इंटरनेशनल लेवल के जितने भी शूटर्स है दे विल बी पार्टिसिपेटिंग. तो उनके साथ कम्पीट करना एज ऑफ टुडे अगर आप मुझे पूछेंगे तो इट्स लाइक यू नो मैं एक मारुति कार लेके एक फेरारी के साथ रेस करने वाला हूँ, तो समथिंग ऑन दोज लाइन्स. क्योंकि उनका प्रिपरेशन जो है राउंड द ईयर रहता है एंड दे आर वेरी थॉरो, दे हैव अनलिमिटेड एमुनिशन एंड दे हैव गॉट वेरी गुड कोचेज अबव देम. तो मुझे भी उसी लेवल में प्रिपेयर करना होगा. तो अगर उस लेवल में प्रिपेयर करना है नेशनल चैम्पियनशिप के लिए तो मतलब पूरा साल करना होगा. जैसे बिफोर एन एग्ज़ाम अगर आप 10 दिन पढ़ के कोई कम्पिटिटिव एग्जाम में बैठते हो इट विल नॉट हेल्प यू. ठीक है, आपको पूरा साल प्रिपेयर करना पड़ेगा, ओनली देन द प्रोबेबिलिटी ऑफ यू सक्सीडिंग इन अ कम्पिटिटिव एग्जाम इंक्रीजेज. तो अभी जैसे अगर मैं यहाँ बैठा हूँ तो इट इज़ नॉट हेल्पिंग मी इन एनी वे. तो मुझे उनके लेवल में उनके तौर तरीके से मुझे प्रिपेयर करना होगा, ओनली देन द लक विल बी इन माय फेवर एंड ओनली देन आई कैन यू नो एक्सपेक्ट माय सेल्फ टू बैग अ मेडल फॉर माय स्टेट. अभी राइट नाउ जस्ट अहेड ऑफ मी इज द नेशनल चैम्पियनशिप, दैट इज द बिगेस्ट इवेंट ऑफ द कंट्री, बिकॉज हर स्टेट से एंड पर्टिकुलरली फ्रॉम द सर्विस दैट इज आर्मी नेवी एंड द एयरफोर्स, वहाँ से इंटरनेशनल लेवल के जितने भी शूटर्स है दे विल बी पार्टिसिपेटिंग. तो उनके साथ कम्पीट करना एज ऑफ टुडे अगर आप मुझे पूछेंगे तो इट्स लाइक यू नो मैं एक मारुति कार लेके एक फेरारी के साथ रेस करने वाला हूँ, तो
समथिंग ऑन दोज लाइन्स, क्योंकि उनका प्रिपरेशन जो है राउंड द ईयर रहता है, एंड दे आर वेरी थॉरो, दे हैव अनलिमिटेड एमुनिशन एंड दे हैव गॉट वेरी गुड कोचेज अबव देम. तो मुझे भी उसी लेवल में प्रिपेयर करना होगा. तो अगर उस लेवल में प्रिपेयर करना है नेशनल चैम्पियनशिप के लिए, तो मतलब पूरा साल करना होगा. जैसे बिफोर एन एग्जाम, अगर आप 10 दिन पढ़ के कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठते हो, इट विल नॉट हेल्प यू. ठीक है, आपको पूरा साल प्रिपेयर करना पड़ेगा. ओनली देन द प्रोबेबिलिटी ऑफ यू सक्सीडिंग इन अ कॉम्पिटिटिव एग्जाम इंक्रीजेस. तो अभी जैसे अगर मैं यहाँ बैठा हूँ, तो इट इज़ नॉट हेल्पिंग मी इन एनी वे. तो मुझे उनके लेवल में, उनके तौर तरीके से मुझे प्रिपेयर करना होगा. ओनली देन द लक विल बी इन माई फेवर, एंड ओनली देन आई कैन यू नो एक्सपेक्ट माई सेल्फ टू बैग अ मेडल फॉर माई स्टेट.